तो मेरी जो कविता का शीर्षक है वो है सरहद पर एक नौजवान। तो आप इससे समझ गए होंगे कि ये जो कविता है समर्पित है हमारे सभी नौजवानों को जो सरहद पर अपने ज़िंदगी की जंग से लड़के हमारे लिए सुरक्षा कर रहे हैं। तो तुम चैन से अपने घरों में रहो, इसलिए सरहद पर खड़े उस नौजवान ने अपनी जान दी थी। खुला आसमान और शीत का वो पहर जिसमें वो अपनी आखिरी सांसें गिन रहा था। अपने देशवासियों की सुरक्षा की चाह में वो जंग के उस मैदान में दुश्मनों से भिड़ रहा था। अब क्या उसकी माँ को उसकी याद ना आती होगी? अब क्या बीवी उसके लिए आंसू ना बहाती होगी? अभी विवाह को उसके 1 महीना तो बीता था। मैं वापस लौटूंगा जल्द, ये वो अपने घर कहकर लौटा तो था वो, लेकिन तिरंगे में लिपटा हुआ। रोई उसकी माँ और बिखरा घर का एक कोना कोना। जब दुश्मन की गोली उसके सीने को छन्नी छन्नी कर रही थी, तब मात्र रक्षा की जिज्ञासा ही उसके अंदर भर रही थी। लेकिन मुस्कुराहट उसने अपने चेहरे से हटाई नहीं, और देश रक्षा की चाह में उसने अपने प्राणों की फिक्र भी उसे आई नहीं। अंत तक लड़ा वो, जब तक हार न गया। और ऐसे ही सरहद पर खड़ा एक नौजवान अपनी ज़िंदगी की जंग था हार गया। तो इसके लिए लिखा है कि मैंने सजा कर रख लूँ दिल के किसी कोने में तुझे, सजा कर रख लूँ दिल के किसी कोने में तुझे। तो एक खूबसूरत तस्वीर जैसा है जो मेरे दिल को हर वक्त सुकून दे, तो एक खूबसूरत नज़ारे जैसा है। बेशक ज़माने भर जिस घर में लौटूँ मैं, बेशक ज़माने भर घूमूँ जिस घर में लौटूँ मैं, तो उस घर जैसा है। बेशक लाख दर्द भरे हो सीने में मेरे, पर उन सभी दर्दों पर तू मरहम जैसा है। तो कैसे कह दूँ कि कोई नहीं है मेरा, तो कैसे कह दूँ कि कोई नहीं है मेरा, लाखों की भीड़ में वो हमसफ़र मेरे जैसा है। फिर अभी थोड़ी बहुत उससे लड़ाई वड़ाई हुई, तो मुझे लगा कि यार बस बहुत हो गया, चलो जाने दो। खैर लड़ता भी है तो समझ में नहीं आता उसका, है ना। तो उसमें लिखा मैंने कि मुझे नहीं पता मैं क्या हूँ, मुझे नहीं पता मैं क्या हूँ, मैं तो बस तेरा एक आईना हूँ। मेरी तो दुआओं में तू हर वक्त शामिल है रहता, मेरी तो दुआओं में तू हर वक्त शामिल है रहता, पर ना जाने क्यों मैं तेरे लिए एक अनजान रास्ता हूँ। और लास्ट में मैं बोलूँगी कि कुछ किस्से भूल जाया करती हूँ और कुछ याद रखती हूँ, कुछ किस्से भूल जाया करती हूँ और कुछ याद रखती हूँ, और इस तरह ज़िंदगी को मैं रोज़ गुनगुनाया करती हूँ। धन्यवाद।